योग वेदांत समिति के सभी महानुभाव यहाँ खड़े हैं शाखा बालाघाट से। पूज्य आसाराम बापू जी के वो अनुयायी हैं और मैं इनके जज्बे को, इनके उत्साह और इनकी श्रद्धा को प्रणाम करता हूँ कि इतनी बड़ी दिक्कत पर भी उनकी श्रद्धा अपने आप में बड़ी मजबूत है। और ये प्राय मैं कथा में कहता ही रहता हूँ, जो आपने सुना है वही सही नहीं है। ये सही का परिणाम कुछ और भी हो सकता है, इसमें सही कुछ और भी हो सकता है। जिस महापुरुष ने इस देश की दशा और दिशा दोनों को बदला, कितने बेघर होने वाले, अपने धर्म से भटकने वाले लोगों को पूज्य बापूजी अपने घर में अपने रास्ते पर लेकर के आए। और सच मानिए, मैं हृदय से कहता हूँ, ये महापुरुष इंसान नहीं, ये महापुरुष अपने आप में भगवान। मेरी बात आपको कैसी लग रही है आप जाने, मेरी तो श्रद्धा में यही बात है। मैं इतना व्यस्त हूँ, अभी मैंने दिल्ली में बोला है, यदि मेरे पास गौ माता का इतना बड़ा काम ना होता तो बापूजी की जेल मुक्ति के लिए मैं खुद केस लड़ता। ये बनावटी बात नहीं है, मैं पवित्र व्यासपीठ से बोल रहा हूँ। जितने भी जुल्म उठाए गए हैं, इसमें किसी भी महात्मा की कोई भी टिप्पणी रही हो तो आप बताइए। ये जितनी भी बदनामी की है, सब पत्रकार लोगों ने, ये सब मीडिया के लोगों ने ये सब किया है। इसमें एक बहुत बड़ा षड्यंत्र रहा है और आने वाला समय इस बात की गवाही में होगा कि आने वाले समय के परिणाम क्या होंगे। आज उनके शुभचिंतक, उनके अनुयायी यहाँ व्यासपीठ तक पहुँचे हैं। मैं अपनी पवित्र व्यासपीठ से योग वेदांत सेवा समिति का हृदय से बहुत आदर करता हूँ।